दोस्तों, कैसे हैं आप सब। मैं आशा करता हूँ आप सब बढ़िया और सुस्त होंगे। दोस्तों, मैं आज आपको कोफारेस्ट पीडी सिरप के बारे में बताने जा रहा हूँ। दोस्तों, ये सिरप को यूज़ करने से क्या बेनिफिट होगा, क्या फ़ायदा होगा, उसी के बारे में मैं आपको बताने जा रहा हूँ। दोस्तों, कोफारेस्ट पीडी सिरप एक पीडियाटिक यूज ओनली है। दोस्तों, पीडियाटिक मतलब छोटे बच्चे ये सिरप यूज करते हैं, उसी के बारे में मैं आपको इस वीडियो में बताऊँगा। दोस्तों आइए जानते हैं इसके यूज़ करने से क्या बेनिफिट होगा, उसका क्या फ़ायदा होगा। दोस्तों कोफारेस्ट पीडी सेंट्रू प्राइवेट लिमिटेड कंपनी का है। दोस्तों, सेंट्रू फार्मास्यूटिकल प्राइवेट लिमिटेड कंपनी का है। देखिए दोस्तों, यहाँ पे साफ साफ लिखा है सेंट्रू प्राइवेट लिमिटेड फार्मास्यूटिकल कंपनी का है। दोस्तों आइए देखते हैं उसका कंपोजिशन क्या है, पहले देख लेते हैं। दोस्तों ये देखिए उसका कंपोजिशन देखिए। टर्बोलाइन सर्बोटामल दोस्तों IP 1.2 mg है। दोस्तों, हाइड्रोक्लोराइड IP 15 mg है। दोस्तों, ग्यूफेनिस साइनिस 50 mg है। दोस्तों ये था उसका कंपोजिशन। दोस्तों ये किस कंडीशन में यूज़ किया जाता है। दोस्तों ये एक पीडियाट्रिक कफ सिरप है। दोस्तों, आपके बच्चे को खांस हो रहा है, मतलब उसका बहुत ज़्यादा सर्दी हो गया है, सर्दी की वजह से खांस हो रहा है, गले में दर्द हो रहा है, गले में हिचकिच हो रहा है, सर्दी की वजह से सीने में कफ जम गया है, कफ क्लियर नहीं हो रहा है। इस कंडीशन में दोस्तों ये सिरप यूज़ किया जाता है। दोस्तों आपके बच्चे को बहुत ज़्यादा सर्दी हो गया, सीने में दर्द हो रहा है, ड्राई कफ हो रहा है और नाक बंद होता जा रहा है, इस कंडीशन में ये अच्छा काम करेगा। दोस्तों ये खास दल के लिए स्पेशल दोस्तों ये कब्ज़ के लिए मतलब खांसी के लिए यूज़ किया जाता है। दोस्तों कोफारेस्ट पीडी दोस्तों आपके बच्चे को बहुत ज़्यादा सर्दी हो गया, नाक से पानी आ रहा है, खांस हो रहा है, इस कंडीशन में ये सिरप यूज कर सकते हैं। दोस्तों पीडियाट्रिक यूज ओनली है, मतलब दोस्तों छोटे बच्चे इसको यूज करना है। दोस्तों ये सिरप यूज कैसे करेंगे, मतलब छोटे बच्चे ये सिरप यूज कैसे करेंगे। 1 से 3 साल के बच्चे दोस्तों इसको 5 ml दिन में 3 बार यूज करना है, सुबह दोपहर और शाम को। दोस्तों खाना खाने के बाद 5 ml। दोस्तों इसमें देखिए दोस्तों बड़ा ढक्कन आता है, मतलब 10 ml का ढक्कन आता है। दोस्तों उसमें दोस्तों यहाँ पे देखिए दोस्तों 5 ml लिखा होगा, शायद लिखा है। देखिए दोस्तों यहाँ पे 5 ml लिखा है। दोस्तों 5 ml दिन में 3 बार देना है, सुबह दोपहर और शाम को खाना खाने के बाद देना है। दोस्तों ये सिरप को देने से आपके बच्चे के खांसी का, उसके साथ भी एंटीबायोटिक को देना पड़ेगा। दोस्तों डॉक्टर जो भी एंटीबायोटिक लिखें, ये सिर्फ एक कफ सिरप है। दोस्तों उसके साथ एंटीबायोटिक देंगे तो और भी अच्छा होगा। दोस्तों कोफारेस्ट फीड इस कंडीशन में यूज किया जाता है। दोस्तों और 3 से 5 साल के बच्चे दोस्तों उसके थोड़ा बढ़ाकर मतलब 6 से 7 ml देना है। दोस्तों 7 ml दोस्तों दिन में 3 बार देना है, सुबह दोपहर और शाम को खाना खाने के बाद देना है। दोस्तों ये एक बोतल में 100 ml आता है। देखिए दोस्तों यहाँ पे साफ साफ लिखा है एक बोतल में 100 ml आता है। उसका प्राइस भी देख लीजिए दोस्तों, 100 ml को 113 रुपया पड़ता है। दोस्तों 100 ml को 113 रुपया पड़ता है। ये दोस्तों एक जाना माना अच्छा कंपनी का प्रोडक्ट है, डॉक्टर भी इसको प्रेस्क्राइब करते हैं। दोस्तों कृपया छोटे बच्चे हो तो आप डॉक्टर के सलाह के बाद ये सिरप यूज करेंगे तो अच्छा रहेगा। दोस्तों यहाँ पे साफ साफ लिखा है दोस्तों ये एक शेड्यूल्ड ड्रग है। दोस्तों यहाँ पे देखिए साफ साफ लिखा है दोस्तों ये शेड्यूल्ड ड्रग है। कृपया डॉक्टर के पूछने के बाद, मतलब डॉक्टर के सलाह के बाद यूज करेंगे तो अच्छा रहेगा। दोस्तों छोटे बच्चे लिए आप रिस्क ना ले, ये सिर्फ डॉक्टर को पूछने के बाद देंगे तो अच्छा रहेगा। मैंने बता दिया उसको फ़ायदा क्या है दोस्तों, उसी के बारे में मैंने बता दिया। ये सिर्फ डॉक्टर के सलाह के बाद लेंगे तो अच्छा रहेगा। दोस्तों किसी भी मेडिकल शॉप पर या फार्मासिस्ट के दुकान पर ये सिरप मिल जाएगा। दोस्तों कृपया ये सिरप यूज़ कीजिए और यूज़ करने के बाद आपको बेनिफिट हुआ कि नहीं कमेंट कीजिए। दोस्तों ये था कोफारेस्ट पीडी सिरप के बारे में जानकारी। दोस्तों मिलते हैं फिर अगले वीडियो में। दोस्तों